हाय। आज मैं एक बहुत ही पर्सनल चीज़ पे बात करना चाहता हूँ जो मेरे साथ कुछ दिनों से हो रही है। आपने ये टर्म शायद सुना होगा पहले। मैंने नहीं सुना था। मैंने अभी 2 महीने पहले मार्च में ही मार्च के एंड में ही जब मैंने गूगल किया तब मैंने सुना। तो सडनली क्या हुआ, मुझे टर्म का पहले नाम बता दूँ तो वो टर्म है टिनिटस। टिनिटस बोलते हैं। ईयर का इशू होता है, आपको साउंड आने लगता है। तो मेरे साथ जब ये हुआ, मैं एक दिन सडनली उठा सुबह और मेरे कान से काफ़ी साउंड नॉइज़ आ रहा था। तो मैंने अवॉइड किया। मैंने सोचा होगा कुछ ऐसे ही ठीक हो जाएगा अपने आप। मैं शाम में खेलने चला गया बट तब भी मुझे तकलीफ़ हो रही थी। तो मुझे राइट ईयर में इशू है। अभी भी मैं सफ़र कर रहा हूँ, डील कर रहा हूँ इस चीज़ के साथ। बट कुछ चीज़ें हैं जो मुझे समझ में आई हैं पिछले 2 ढाई महीनों में। तो वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो 2-3 दिन हो गए इशू ठीक नहीं हो रहा था। देन मैं डॉक्टर को दिखाने गया। उनने मुझे सजेस्ट किया कि मैं वैक्स जम गया है वो क्लीन करा लूँ, उसके बाद ठीक हो जाएगा। तो मैंने फिर उनने कुछ दवाइयाँ लिख के दी और ड्रॉप दिया। वो ड्रॉप मैंने डाला 3-4 दिन, 5 डेज़ तक वो ड्रॉप लेना था। 5 डेज़ के बाद जब मैंने ड्रॉप लेके शुरू किया तो कान धीरे धीरे बिल्कुल बंद होने लगा। और बंद होने के बाद फिर एकदम से सुनना ही भी थोड़ा कम देने लगा क्योंकि वो वैक्स पूरा ड्रॉप के कारण भर गया था। 5 डेज़ के बाद जब मैंने विज़िट किया डॉक्टर को ऑन 1 अप्रैल, तो उनने चेक किया और वैक्स क्लीन कर दिया। और उन्होंने कहा कि आपको ये अब नेक्स्ट डेज़ दूसरा ड्रॉप और एंटीबायोटिक्स लेने हैं जिससे कोई इन्फेक्शन ना हो। तो नेक्स्ट 10 डेज़ तक कुछ नहीं हुआ। सारी चीज़ें मुझे बहुत क्लियरली सुनाई देने लग गई। काफ़ी एयर भी जा रही थी अंदर जैसे मैं ड्राइव कर रहा था कुछ भी। तो बट गलती मेरी थी, मैंने एंटीबायोटिक्स ली नहीं। आई थॉट कि इशू अब रिजॉल्व हो गया है तो अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैंने लेना ज़रूरी नहीं समझा, मैं ड्रॉप डालता रहा। मेरी गलती थी, आई एक्सेप्ट कि वो मेरा नेग्लिजेंस था, बेवकूफ़ी थी कि मैंने लिया नहीं। तो आई थॉट ठीक हो गया है, अब कोई ज़रूरत है नहीं। तो नेक्स्ट 10 डेज़ तक, 12 डेज़ तक सब कुछ ठीक था। देन सडनली फिर से वैसी साउंड आना मुझे शुरू हो गया। अच्छा, ये साउंड जो आता है ये नॉर्मली तब आता है जब मैं सो के उठ रहा होता हूँ, जो मैंने नोटिस किया है। या मैं ज़्यादा सोच रहा होता हूँ इस बारे पे कि कैसे वो आ रहा है, कैसा साउंड आ रहा है। तो नॉर्मली वो जो साउंड आता है वो ऐसा होता है जैसे कि आप फ़ैन की आवाज़ होती है, आप ओवन अगर चला रहे हैं, माइक्रोवेव कुछ कर रहे हैं, उसका जो साउंड आता है, या कूलर चला रहे हैं तो कूलर का जो साउंड होता है, वैसी बिल्कुल सिमिलर, लगभग वैसी साउंड आता है। धीरे धीरे उठता हूँ जैसे मैं, तो धीरे धीरे ऐसा लगता है कान का जो पर्दा है वो बंद हो रहा है। और फिर वो साउंड आना धीरे धीरे करके, आप लोग हंसेंगे मैं जैसे उसकी म्यूज़िक बताऊंगा, तो जैसे गूं गूं टाइप वो बजता रहता है। तो ऐसा आ रहा था। काफ़ी पर्सनल चीज़ है, मैं शेयर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे जो कुछ चीज़ें समझ में आई हैं, आई होप आप लोगों को भी हेल्प करेंगी। तो ऐसा था। और फिर मैंने वो डॉक्टर को रीच आउट करने के लिए ट्राई किया बट कोविड है था, लॉकडाउन लगा हुआ था, तो वो डॉक्टर की कहीं और पोस्टिंग हो गई थी, तो मैं उन्हें नहीं दिखा पाया। मैं दूसरे डॉक्टर के पास गया। उनने मेरा एक टेस्ट किया कि मुझे कान में सब ठीक से सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा। तो नॉर्मल था, तो मुझे इम्पिडेंस टेस्ट कराने के लिए उन्होंने कहा कि आपको कराना हो तो करा लेना, अदरवाइज़ इसमें समझ में तो आ रहा है कि आपको प्रॉपर सुनाई दे रहा है, तो ज़रूरत नहीं। फिर मैं इतना सेटिस्फाइड नहीं था उनसे, तो मैं दूसरे डॉक्टर के पास गया। उनने मुझे बताया कि कान के पास क्या होता है, एक ट्यूब होती है यहाँ से जो नाक से आपके कनेक्ट हो रही होती है, और वहाँ पे क्या होता है, कई बार जब हमें ज़ुकाम सर्दी होती है तो वहाँ पे जम जाती है। तो उसके कारण से उनका कहना था कि ये साउंड हो रहा है। मैंने उनकी मेडिसिन्स ली 3 डेज़ तक बट मुझे कोई रिलीफ नहीं मिला। तो देन अल्टीमेटली मैं अपने पहचान के जो मेरे अंकल आंटी हैं उनके थ्रू मैं एक डॉक्टर से मिला, और उनने मुझे बताया कि मिडिल ईयर का इशू हो सकता है। तो उनने बोला कि वो जो नेज़ल ड्रॉप है आप
जो ले रहे हो वो कंटिन्यू करो और दवाइयाँ ये ले लो। उन्होंने मुझे स्टेरॉइड्स लिख के दे दिए 4-5 डेज़ के लिए, जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी मतलब इन्फेक्शन के लिए थे। तो वो मैंने लेना चालू किया। मुझे अगले 5 डेज़ के बाद थोड़ा रिलीफ मिला, फिर मैंने दिखाया। तो करते कराते मैं अभी 2-2.5 महीने से ट्रीटमेंट ले रहा हूँ। अभी सिचुएशन ऐसी है कि मुझे जो चीज़ है, जो साउंड का इशू है वो कभी कभार 2-3 दिन में होने लगता है। और मेनली वही, जैसे मैंने बताया कि मैंने सोता हूँ तब सोने का टाइम पे होता है, कई बार ऐसा लगता है कि ये राइट हैंड साइड के इधर दिमाग से मतलब ब्रेन से आवाज़ आ रही है, या कई बार लगता है कि कान से आ रही है। कई बार जैसे वॉशरूम में आप नहा रहे होते हो, टैप आपने ऑन किया तो उसके साउंड के कारण थोड़ा सा इरिटेशन होने लगता है। तो कई कई सारी चीज़ें मैंने नोटिस करी हैं। किसी ने बोला कि आप डायरेक्ट फ़ैन के नीचे मत सो, उससे हो सकता है। किसी ने कहा कि कूलर के सामने डायरेक्ट नहीं सो, उसकी हवा लगेगी, उससे भी हो सकता है। डॉक्टर ने ये भी सजेस्ट किया कि ज़्यादा चिल्ड मत खाओ, ठंडा नहीं खाना, उससे हो सकता है। उसको थोड़ी देर, जो भी आपको ठंडा खाना है उसको 15-20 मिनट बाहर रख दो, फिर खाओ। तो पिछले 2-2.5 महीने से मैं इतना ज़्यादा मतलब बॉदर हुआ हूँ इन सब चीज़ों के कारण, और इतना परेशान हुआ हूँ। और मुझे जो बेसिक्स कुछ समझ में आए हैं, जो बहुत ही बेसिक सा रीज़न मेरे को समझ में आया। मैं काफ़ी सारी चीज़ें अपने रूटीन में ऑब्ज़र्व कर रहा था कि किस चीज़ के कारण वो मतलब ट्रिगर हो रहा है। तो एक तो मैंने देखा कि ठंडा मैं जब खा रहा था तो मुझे दिक्कत चालू हो रही थी, तो मैंने वो चीज़ थोड़ा टाइम के लिए बंद कर दी। मैं बीच में ही सोचने लगा कि क्या फॉरएवर ये दिक्कत चलने वाली है, क्या मैं कभी कुछ ठंडा नहीं खा पाऊँगा, या फिर ये ठीक हो सकता है। फिर मैंने गूगल भी किया इसके बारे में। तो टेनिटस का जो मुझे समझ में आया उसमें लिखा था कि आप काफ़ी क्रॉनिक प्रॉब्लम होती है, और टेनिटस में जो मेन चीज़ होती है जो लिखी थी कि उसमें क्या होता है कि आपको सुनाई देना कम पड़ने लगता है। तो ये इशू मेरे साथ था नहीं, मुझे सुनाई सब कुछ प्रॉपर दे रहा था, तो टेनिटस ये नहीं हो सकता। और जो गूगल में क्या होता है, आप कोई भी चीज़ जब सर्च करते हैं किसी भी डिजीज़ से रिलेटेड, तो उसका वो हमेशा वर्स्ट साइड वो कवर करता है, क्योंकि वो एक सर्च इंजन है और सारी चीज़ें उसको एक्सट्रीम में बतानी होती। नहीं तो कई कल को कोई भी उनको क्लेम बैक कर सकता है कि आपने बोला था कि ज़्यादा इशू नहीं होता है, बट हमें तो बहुत सेवियर इशू हो गया। तो इसलिए मैंने जो एक चीज़ समझी वो ये कि कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रही हो, आप गूगल करें, बट उससे टेंशन ना लें, क्योंकि वहाँ पे हर चीज़ वर्स्ट लिखी रहती है। वर्स्ट इन द सेंस मतलब उसका एक्सट्रीम पार्ट लिखा रहता है। जैसे मैंने टिनिटस का किया था, तो टिनिटस में लिखा था कि इट कुड हैपन ड्यू टू ब्रेन ट्यूमर ऑल्सो। तो मैं ब्रेन ट्यूमर की तरफ सोचने लगा, मैं ब्रेन कैंसर की तरफ सोचने लगा, मतलब हर जगह दिमाग जा रहा था। तो मैं इतना ज़्यादा लो फील कर रहा था, इतना डिमोटिवेटेड फील कर रहा था कि छोटी छोटी चीज़ों पे दिमाग लगाना, सारी चीज़ें सोचना कि ये तो नहीं हो सकता, ये तो नहीं हो सकता, हर चीज़। दूसरा, डॉक्टर ने रेयर साइड के लिए एकदम लास्ट ऑप्शन के लिए लिखा था कि आपको टेम्पोरल बोन यहाँ पे जो होती है उसका सीटी कराना पड़ सकता है। तो वो चीज़ मेरे जहन में बैठ गई कि ये क्यों लिख दिया है, कहीं टेम्पोरल बोन का तो इशू नहीं है। तो बहुत सारी चीज़ें थी, हालांकि ऐसा कुछ अभी तक तो रूल आउट नहीं हुआ है। बट एक चीज़ जो मेरे को और समझ में आई वो ये कि ये साउंड वगैरह जो भी आ रहा था, इसके लिए मैंने फिर क्या किया, मैं जैसे मैं काम कर रहा हूँ तो मैंने थोड़ा म्यूज़िक लगा लिया जिससे कि वो चीज़ मुझे सुनाई दे, ये साउंड ना आए, क्योंकि बहुत बॉदर होता है इससे। कुछ ज़्यादा दर्द नहीं रहता, बट वो चीज़ कंटिन्यूस उसकी तरफ ध्यान जाता है। सोने के टाइम पे होता है, सोने के टाइम पे अगर ध्यान जाता है तो नींद पूरी नहीं हो पाती है। बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप सो पा रहे हो जबकि आपका पूरा ध्यान कान की तरफ है। तो मैं कोशिश करता था कि मैं मेडिटेशन कर लूँ, सो जाऊँ, उससे ध्यान भटकाने की कोशिश करूँ। तो बहुत सारी चीज़ें थी। एक जो बेसिक सी चीज़ थी जो मुझे अभी रिसेंट रूल आउट हुई है, मैं अपने फ्रेंड से ही बात कर रहा था और मैंने उसको बताया कि मुझे कान की दिक्कत 2-2.5 महीने से हो रही है। उसने मुझसे ऐसी बातों बातों में पूछा कि आपने पानी डाला क्या कान में ज़्यादा। मैंने उसको बताया नॉर्मल जो डालते हैं पानी कान में वो साफ़ करने के लिए, उससे कर उस वही किया, उससे ज़्यादा तो डाला नहीं। तो उसने मुझसे पूछा कि आपको किसने बोला है कि कान में पानी डाल के साफ़ करना है। तो मुझे इतना शॉकिंग लगा वो चीज़, मतलब एक छोटी सी चीज़ थी जो मैं इतने टाइम से करते हुए आ रहा हूँ, और मुझे अब समझ में आ रहा है कि उस छोटी सी चीज़ के कारण जो है ये कान का जो मेरा इशू है वो रिज़ॉल्व नहीं हो पा रहा है। मैं जब भी नहाने को करता हूँ तो कान में सोप लगाया,
उसको पानी से साफ़ किया, बट ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। आपको कान में पानी डालना नहीं प्रैक्टिस करनी चाहिए। आप नॉर्मल गीला कपड़ा लेके पोंछ सकते हैं। हालाँकि मैं मानता हूँ कि छोटी सी चीज़ है और मुझे पता नहीं थी ये, बट नाउ आई हैव रियलाइज्ड। सो कुछ चीज़ें हैं, अगर आप भी कान की तकलीफ़ से ऐसा सफ़र कर रहे हैं कि आपको साउंड हो रहा है या बार बार उसमें साउंड प्रोड्यूस हो रहा है या आपको आवाज़ आ रही है, तो एक सिंपल सी चीज़ है। मेरे लेफ़्ट ईयर में तो ऐसा है कि अगर मैंने थोड़ी देर के लिए फिंगर ऐसे करी तो मुझे वो सीटी वाली आवाज़ आती है। अगर फिंगर करी है तो, अदरवाइज़ ऐसे नॉर्मल नहीं समझ में आता। तो मेरी जो कुछ एडवाइस है आपको, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, बट क्योंकि मैं इस चीज़ से 2.5 महीने से सफ़र कर रहा हूँ, डील कर रहा हूँ, तो मैं आपको यही बताऊँगा, आप ज़्यादा अपने कान में डायरेक्ट फिंगर्स नहीं डालें। एक चीज़ जो होती है ईयरबड का यूज़ करने के लिए, वो भी मैं इतना रिकमेंड नहीं करूँगा, वो उतनी सही नहीं होती है। आपको अगर अपना कान साफ़ ही करना है तो आप नॉर्मल एक अपनी कोई भी रुमाल या टॉवल को थोड़ा सा गीला करके उसको निचोड़ के अच्छे से ऐसे फिंगर से क्लीन कर सकते हैं टॉवल के थ्रू। दूसरा, ईयरफोन्स का भी मुझे बोला गया कि मेरी ख़राब हैबिट ये थी कि मैं रात में जैसे सोता हूँ, मेडिटेट करता हूँ, तो मैं ईयरफोन्स लगा के ही सो जाता था और सुबह निकालता था। तो वो एक चीज़ जो है, जितना हो सके आप ईयरफोन्स का कम यूज़ करें उससे भी, क्योंकि अंदर डैमेज हो सकता है। आप कंटिन्यूस लगा के रखेंगे और लाउड म्यूज़िक में तो बिल्कुल भी कुछ ना सुनें। तीसरी चीज़ ये कि कान में ज़्यादा फिंगर या कोई भी, जैसे हम कभी साफ़ करते हैं की डाल देते हैं, कोई भी मतलब फॉरेन बॉडी यूज़ कर लेते हैं, तो वो भी नहीं करना है। फोर्थ जो मुझे समझ में आई है, पानी कान में बिल्कुल भी नहीं डालें। आप स्विमिंग कर रहे हैं वो बात अलग है, कभी होता है आप अनकंफर्टेबल फील कर सकते हैं, बट नहाने के टाइम पे कान में बिल्कुल भी पानी नहीं डालें और वैसे भी नहीं डालें। और इसके अलावा ये कि जितना ज़्यादा अगर आप इस इशू से सफ़र कर रहे हैं तो ठंडा खाना बंद करें, ठंडा बिल्कुल भी नहीं खाएं। और जो एक अच्छी चीज़ है जो मैंने करी है, वो स्टीम मैंने लेना शुरू करी थी बीच में, तो स्टीम से भी मुझे काफ़ी आराम मिल रहा था। एक जो और चीज़ होती है, कई लोग कहते हैं कि आप सरसों का तेल होता है, आप वो डाल सकते हैं कान में गर्म करके, तो वो भी अगर आपको करना है तो नॉर्मल करिए। अगर आप तकलीफ़ में हैं तो उस टाइम पे ना करें, आप पहले डॉक्टर से पूछें। चाहे आप आयुर्वेदा पे बिलीव करते हो या एलोपैथी पे बिलीव करते हो, आप उस चीज़ को करें। मैंने एक चीज़ और करी थी, मैंने रात में गार्गलिंग करना शुरू कर दिया था, तो उससे थोड़ा रिलीफ़ मुझे मिल जाता था। दूसरा ये कि स्टीम मैं डेली एक बार ले रहा था, अभी हालांकि मैं कुछ दिन से नहीं ले रहा हूँ, बिकॉज़ थोड़ा सा बेटर है पहले से। और अब मुझे, अब जाके वो रूल आउट हुई है चीज़ की पानी जाने से भी दिक्कत होती है, तो वो मैं अब कम्प्लीटली बंद कर दिया हूँ। और बाकी यस, आप जिस डॉक्टर से भी कंसल्ट कर रहे हैं, टिनिटस इसलिए पहले से बोल दिया जाता है बिकॉज़ साउंड आना ही टिनिटस की डेफिनेशन होती है, बट टिनिटस एग्जैक्ट होना ना होना आगे वाले फेजेस में पता चलता है, जब आपको ऐसा लगता है कि आपको चक्कर भी आ सकते हैं या फिर आपको कान में सुनाई देना कम पड़ सकता है। इन दैट केस टिनिटस हो सकता है, अदरवाइज़ छोटी सी चीज़ होती है, नॉर्मल है। काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम होती है, टेम्परेचर चेंज के कारण भी हो सकता है। तो बिल्कुल मेरे जैसे बिल्कुल ज़्यादा मत सोचिएगा। मैंने सोच के अपने आप को बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड फ़ील कराया है और बहुत लो भी फ़ील किया है। तो मैं ये नहीं चाहता कि आप भी इन सब चीज़ों से गुज़रें तो इतने परेशान हो। नॉर्मल है, ठीक हो सकता है। अभी मेरा ठीक हुआ नहीं है, बट आई होप ठीक हो जाएगा। एंड जो टिप्स मैंने, जो चीज़ें मैंने बताई, जो सॉल्यूशंस मैंने किए थे, अडॉप्ट किए थे, जैसे मैं अभी 2-2.5 महीने से बिल्कुल भी ईयरफोन्स यूज़ नहीं किया हूँ। फ़ैन के नीचे भी मैं डायरेक्ट नहीं सोता, ना ही मैं कूलर के एकदम सामने नज़दीक रख के सोता हूँ, दूर ही सब कुछ है। और ठंडा भी मैं अभी बिल्कुल नहीं खाता हूँ, प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। तो आई होप आप लोग भी प्रॉपर, अगर मतलब चीज़ों को फॉलो करेंगे, अगर आप इस इशू से गुज़र रहे हैं तो आप श्योरली ओवरकम कर पाएंगे। एंड कोई भी जो आपकी थॉट्स हों, आपने कैसे और टैकल किया है, जब आपको ये दिक्कत हुई थी, क्या रीज़न्स थे, श्योरली मुझे कमेंट्स में लिख के बताएं। लेट्स हेल्प आउट ईच अदर। एंड आई बिलीव कि जब हमें कोई प्रॉब्लम होती है, हम उसका कैसे सॉल्यूशन निकालते हैं, तो हमें ये चीज़ ऑफ कोर्स शेयर करनी चाहिए। मैं इस वीडियो के थ्रू ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ, एंड आई होप इट हेल्प्स यू। थैंक यू, बाय।